नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं मदन जेदे, गोखले एजुकेशन सोसाइटी, श्री जयराम भाई हाई स्कूल, नासिक रोड, आपके सामने कक्षा 10वीं विषय हिंदी की लोकवाणी। कक्षा 10वीं विषय हिंदी की लोकवाणी डॉक्टर कृपाशंकर शर्मा अचूक जी, इनकी पहली कविता सौंधी सुगंध। प्रस्तुत कविता का भावार्थ। वर्षा ऋतु में बादल बरसकर धरती की प्यास बुझाते और प्रकृति में नई जान उत्पन्न करते हैं। इस ऋतु में वनस्पतियों एवं पेड़ पौधों में निखार आ जाता है। पृथ्वी हरी भरी हो जाती है, जैसे सज धज कर उसने श्रृंगार कर लिया हो। प्रस्तुत कविता में कवि ने वर्षा में प्रकृति में होने वाले बदलावों का वर्णन किया है। सौंधी सुगंध। सौंधी सी सुगंध माटी से बोली, बादल बरस गया धरती ने आंखें खोली। चारों ओर हुई हरियाली कहे मयूरा, सदियों का जो सपना है हो जाए पूरा। एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, झूम झूम कर मस्ती में तरुगीत सुनाए। मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया। धरती ने श्रृंगार किया फिर माथे रोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता। सदा सदा से चलती आई हंसी ठिठोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली, बादल बरस गया धरती ने आंखें खोली। अब इस पंक्तियों का सरल अर्थ है। वर्षा ऋतु में पानी बरसने से मिट्टी से सौंधी सौंधी सुगंध आ रही है। कवि कहते हैं कि यह सौंधी सुगंध मिट्टी से कहती है, देखो बादल बरस गए हैं, और धरती ने मगन होकर इस दृश्य को देखने के लिए अपनी आंखें खोल दी है। चारों ओर हुई हरियाली कहे मयूरा, सदियों का जो सपना है हो जाए पूरा। एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। अब इस पंक्तियों का भावार्थ है। पानी बरसने पर धरती हरी भरी हो गई है। मोर कहता है कि सदियों से चला आ रहा आनंद मनाने और मस्ती से नृत्य करने का उसका सपना अब वर्षा काल में पूरा हो जाएगा। अब वह अकेला नहीं होगा, उसकी पूरी टोली अब यहाँ जुटेगी। वर्षा ऋतु में सौंधी सौंधी सी सुगंध मिट्टी से बात कहती है। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए। मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। अब इस पंक्तियों का सरल अर्थ है। वर्षा ऋतु में चारों ओर आनंद का प्रसार हो गया है। वर्षा की फुहारों से बाग बगीचों में वृक्ष प्रफुल्लित हो गए हैं। तालाब और छोटी छोटी तलैया पानी से लबालब भरकर प्रसन्न दिखाई दे रही है। बगीचे के वृक्ष हवा के झकोरों से मस्ती से भरे हुए गुनगुनाते और गाते हुए से लगते हैं। लगता है हवा मस्ती में आकर अपना दिल खोलकर बह रही है। वर्षा ऋतु में सौंधी सौंधी सी सुगंध मिट्टी से बात कहती है। सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया। धरती ने श्रृंगार किया फिर माथे रोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। इस पंक्तियों का भावार्थ है।
पृथ्वी को जल से सींचकर हरा भरा करने का समुद्र का विचार वर्षा की झड़ियों से सफल हो गया है। समुद्र इतना प्रसन्न है कि वह अपने आप को भूल सा गया है। वर्षा ऋतु में चारों ओर हरियाली फैल गई है। इससे ऐसा लगता है जैसे धरती श्रृंगार करके सज धज गई हो और उसके माथे पर रंग बिरंगी वनस्पतियों की रोली शोभा दे रही हो। पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता, सदा सदा से चलती आई हंसी ठिठोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। इस पंक्तियों का सरल अर्थ है, कवि कहते हैं कि वर्षा ऋतु का वसंत काल समस्त प्राणियों में आशा और विश्वास की भावना की वृद्धि करता है। ऐसा लगता है जैसे वर्षा ऋतु श्रद्धा से सिर झुकाकर पृथ्वी माता के चरणों में वर्षा का जल रूपी पुष्प अर्पित कर रही हो। यह प्रथा युगों युगों से इसी तरह हंसी खुशी चलती आई है। वर्षा ऋतु में सौंधी सौंधी सी सुगंध मिट्टी से यह बात कहती है।